नमस्कार दोस्तों, एन के टेक्निकल हॉस्पिटल चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम सीपीयू का मदरबोर्ड चेंज करेंगे। ये हमारा आसूस का मदरबोर्ड है। इसकी ये चिप डेड हो चुकी है, इसलिए ये मदरबोर्ड अब रिपेयर नहीं हो सकता। ये हमारा मदरबोर्ड डेड हो गया। हम न्यू मदरबोर्ड चेंज करेंगे। ये आसूस का DDR3 मदरबोर्ड है, जिसे 41 भी बोलते हैं। ये मदरबोर्ड हम चेंज करेंगे। अब हमें यहाँ पे 1 स्क्रू, 2, 3 और 4 स्क्रू हमें कस देने हैं। मदरबोर्ड हमारा फिट हो चुका है। अब हम इसका कनेक्शन करेंगे, फ्रंट लाइन कनेक्शन करेंगे। ये ऑडियो USB, USB मदरबोर्ड में जहाँ USB लिखा हुआ है वहाँ हमने कट से कट मिला के और USB वाला तार को लगा देंगे। ऑडियो वाले के ऑडियो में लगा देंगे। ये हमारे फ्रंट पैनल कलेक्शन है। फ्रंट पैनल कलेक्शन हमें फ्रंट पैनल लिखा होगा वहाँ पे हमें लगा देना है। जैसे मेरा फ्रंट पैनल ये है। पावर साउंड, इसके साथ आएगा फिर रीसेट, इनमें माइनस प्लस का ध्यान रखना है। माइनस प्लस, हमारा फ्रंट पैनल रेडी हो चुका है। मदरबोर्ड हमारा रेडी हो चुका है। मदरबोर्ड हमें लगा चुके हैं। ये आपके सामने मदरबोर्ड है। मदरबोर्ड हमारा असेंबल हो चुका है। हमने ये फ्रंट लाइन कनेक्शन USB वगैरह सब कनेक्शन कर दिए। अब हम असेंबल करेंगे, SMPS असेंबल करेंगे। चारों पेज लगा देने हैं आपको। बहुत इजी है लगाना।
SMPS हमारा लग चुका है। अब हमें SMPS के कनेक्शन करने हैं बड़े बड़े सॉकेट में। असेंबल हो चुका है हमारा SMPS, और ये हमारा CPU असेंबल हो चुका है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हमने ये मदरबोर्ड असेंबल का वीडियो बनाया है। अगली वीडियो में इससे भी अच्छी वीडियो लाऊंगा। टेक्निकल सपोर्ट वीडियो अच्छी लाता रहूँगा।